إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے۔ درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری نبی بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے، جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ محترم حضرات، آج ذی قعدہ کی 26 تاریخ ہے اور بہت جلد ہم ذی الحجہ کے مہینے میں داخل ہونے والے ہیں۔ ذی الحجہ کا مہینہ بڑی ہی عظمت والا مہینہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے میں بڑی خصوصیات رکھی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اس مہینے کے استقبال کے لیے ہم تیار ہو جائیں اور اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ عبادتیں کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے سال کے 12 مہینے بنائے، 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں۔ ان 4 مہینوں کا احترام کرنا، ان کی عزت کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری اور واجب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں فرمایا، اِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِندَ اللَّهِ 12 شَهْرًا، بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی 12 ہے۔ فی کتاب اللہ، اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اس کو بیان کر دیا ہے۔ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، یہ اس دن سے ہے جس دن سے اللہ نے آسمان کو بنایا اور زمین کو بنایا۔ منہا 4 حرم، اس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں۔ ذالک الدین القیم، یہی مضبوط دین ہے۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان مہینوں میں تم اپنے نفس پر ظلم نہ کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے میں اس آیت میں یہ بتایا کہ اللہ نے 12 مہینے بنائے۔ 12 مہینے یہ کب سے ہیں؟ جب سے زمین اور آسمان ہیں۔ محرم،
सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जमादिल अव्वल, जमादिल आखिर, रजब, शाबान, रमज़ान, शव्वाल, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, ये 12 महीने अरबी के हैं। ये कब से हैं? जब से अल्लाह ने ज़मीन बनाई है, आसमान बनाया। मिनहा अरबातुन हुरुम, इसमें 4 महीने हुरमत वाले हैं। ये 4 महीने हुरमत वाले कौन हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है बुखारी की, अबू बकरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं, कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 महीने लगातार हैं, 3 महीने लगातार हैं, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम, ये 3 महीने लगातार हैं, और 1 महीना रजब है। ये 4 महीने हुरमत वाले हैं, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम और रजब। जिस महीने में हम गुज़र रहे हैं ये भी हुरमत वाला है, आने वाला महीना ज़िलहिज्जा वो भी हुरमत वाला है, उसके बाद जो आने वाला है मुहर्रम वो भी हुरमत वाला है। गोया कि ये लगातार 3 महीने हुरमत वाले हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन महीनों में तुम अपने नफ्स पर जुल्म ना करो। नफ्स पर जुल्म क्या है? इंसान कोई ऐसा काम करे जिससे वो मुसीबत में मुब्तला हो जाए, इंसान कोई ऐसा जुर्म करे जिसकी वजह से उसके ऊपर परेशानी आ जाए, अगर इस सिलसिले में हम गुफ्तगू करें तो इंसान के लिए सबसे ज़्यादा मुसीबत का सबब शिर्क है। यानी अपने आप को इंसान शिर्क से बचाए, इसलिए कि शिर्क ऐसा भयानक जुर्म है जो नाकाबिले माफ़ी है। अगर मुशरिक मरने से पहले तौबा नहीं किया तो अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ नहीं करेंगे। इन्नहु मय्युशरिक बिल्लाहि फ़क़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्ना व मअवाहुन नार, जिसने अल्लाह के साथ शिर्क किया अल्लाह ने उसके ऊपर जन्नत को हराम कर दिया है और उसका ठिकाना जहन्नम है। लिहाजा हमें चाहिए कि शिर्क से अपने आप को बचाएं। बहुत सारे मुसलमान कलमा पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, हज और कुर्बानी का अहतमाम करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी शिर्क करते हैं। मुशरिक अगर शिर्क से तौबा न किया, मुशरिक अगर शिर्क करते हुए मर गया तो उसकी नमाज, उसके रोज़े, उसके सदका व खैरात, उसका हज और उमरा क़यामत के दिन उसको अज़ाब इलाही से नहीं बचा सकेंगे। इसलिए शिर्क से तौबा करना। हमारी इस मजलिस में, हमारी इस मस्जिद में अगर कोई शख्स ऐसा बैठा हुआ है या कोई खातून ऐसी बैठी हुई हैं जो शिर्क में मुब्तला हैं, तो आज अभी तौबा कर लें। जुमा का दिन है, मुबारक दिन है, खुतबे का वक्त है, मुबारक घड़ी है, अल्लाह से तौबा कर लें, किसी और दिन का इंतज़ार न करें। इसलिए कि मुशरिक अगर तौबा करने से पहले मर गया तो वो जन्नत में नहीं जा सकता है, उसकी नमाज़ें, उसके रोज़े, उसके इबादात उसको जहन्नम से नहीं बचा सकते हैं। आप किसी को बताए बग़ैर अल्लाह से तौबा कर लें। फ़ला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अन्फुसकुम, इन 4 महीनों में अपने नफ्स पर ज़ुल्म न करें। किसी भी वक्त में अपने नफ्स पर ज़ुल्म करना हराम है, लेकिन ख़ुसूसन ये 4 महीनों में इंसान को कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जो उसके लिए मुसीबत और परेशानी का सबब बन जाए। तो जिस महीने में हम दाखिल होने वाले हैं वो ज़िलहिज्जा का महीना है। ज़िलहिज्जा के महीने की बड़ी फजीलत है। मैंने अशरए ज़िलहिज्जा नहीं कहा, ज़िलहिज्जा कहा। आम तौर पर अशरए ज़िलहिज्जा के फ़ज़ाइल बयान किए जाते हैं और ज़िलहिज्जा के 10 दिनों की फजीलत बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसके बाद भी जो यौमुल क़र है, जो 11, 12, 13 तारीख़ है ज़िलहिज्जा की, उसकी भी बड़ी अहमियत है। इसलिए मैंने अशरए ज़िलहिज्जा के बजाय माहे ज़िलहिज्जा कहा। इस महीने की बड़ी फजीलत है। तो पहली बात तो ये है कि ये महीना हुरमत वाला है, इसकी फजीलत के लिए ये बात काफ़ी है। इसके इब्तदाई अय्याम यानी 1 से लेकर के 13 तक ये और ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इन दिनों की कसम खाई है, वल फज्र व लयालिन अश्र, कसम है फज्र की और कसम है 10 रातों की। जमहूर मुफस्सरीन का कहना है कि यहाँ अश्र से मुराद, व लयालिन अश्र से मुराद ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 अय्याम, यानी इब्तदाई 10 अय्याम की बड़ी फजीलत है। हमारी उम्रें कम हैं, 60 और 70 के दरमियान आम तौर पर लोग जीते हैं, कुछ लोग 70 के बाद भी जीते हैं, कुछ लोग 60 से पहले भी मर जाते हैं, लेकिन पहले लोगों की उम्रें बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, 800 साल, 1000 साल, 500 साल
उनकी नेकियां भी ज़्यादा होती थी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत के ऊपर एहसान किया है, उम्र तो कम कर दिया है लेकिन कुछ दिन, कुछ घड़ियां, कुछ अय्याम ऐसे दिए हैं कि उन अय्याम में, उन घड़ियों में थोड़ी सी इबादत करके हम ज़्यादा सवाब हासिल कर सकते हैं। उन घड़ियों में, उन अय्याम में ज़िलहिज्जा के इब्तदाई अय्याम भी हैं, हमें चाहिए कि इन अय्याम में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करें। अगर हम नेकियों की तरफ तवज्जो देंगे, अगर हम नेकियों में सबकत करेंगे, अगर हम नेकियों में अपने आप को महव करेंगे तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए हिदायत के रास्ते खोलेगा। अल्लाह ने फरमाया वल्लदीन जाहदू फीना, जो लोग हमारे बारे में कोशिश करते हैं लनहदीयन्नहुम सुबुलना, उनको हम सीधे रास्ते की हिदायत देते हैं, यानी उनके लिए हम सीधे रास्ते पर चलना आसान कर देते हैं। वह इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन, और अल्लाह ताला नेक काम करने वालों के साथ है। इस आने वाले अशरे में, इस आने वाले महीने में हमको नेकी नहीं करनी है बल्कि नेकियों में सबकत करनी है। एक है नेकी करना, आप नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें, सदका खैरात करें, हज और उमरा करें, कुरान की तिलावत करें, नेकी करें। एक होता है नेकियों में सबकत करना, कंपटीशन करना, आप आगे बढ़ने की कोशिश करें, इसलिए कि दुनिया पहले को जानती है। नेकी करना कमाल नहीं है, फ्रंट लाइन में होना, पहली सफ में होना ये कमाल है। पहली सफ में होने की फजीलत अलग है। आप देखें कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने अव्वलून का लफ्ज़ ज़िक्र किया, जो आगे रहने वाले हैं, जो सबकत करने वाले हैं। तो इन महीने में नेकी करना काफ़ी नहीं है, इन महीनों में सबकत करना, कंपटीशन करना, एक दूसरे से आगे बढ़ना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होती है नमाज पढ़ने वालों की पहली सफ पर। पहली सफ पर अल्लाह के नबी ने फरमाया पहली सफ वालों पर अल्लाह की रहमत नाजिल होती है। और अगर लोगों को मालूम हो जाए कि पहली सफ में शरीक होने का सवाब कितना है तो लोग पहली सफ में हाजिर होने के लिए झगड़ा करेंगे, नौबत यहाँ तक आएगी कि लोगों को कुरानदाजी करनी पड़ेगी। जाहिर सी बात है फ्रंट लाइन की अहमियत अलग है, पहली सफ की अहमियत अलग है। तो नेकियां नहीं करना है बल्कि नेकियों में कंपटीशन करना है, नेकियों में आगे बढ़ने की कोशिश करना है, नेकियों में सबकत करना है, ये असल मकसूद है। वल्लदीन जाहदू फीना, जो लोग हमारे लिए कोशिश करते हैं लनहदीयन्नहुम सुबुलना, हम उनके लिए रास्ते की हिदायत देते हैं। वह इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन, और अल्लाह तबारक व तआला एहसान करने वालों के साथ है, नेक काम करने वालों के साथ है। इन ज़िलहिज्जा के अय्याम में 10 जो इब्तदाई अय्याम हैं उनकी अहमियत और ज़्यादा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अफजलो अय्यामी दुनिया अय्यामुल अशरी, दुनिया में जितने दिन हैं उन तमाम अय्याम में, उन तमाम दिनों में सबसे अफजल अय्याम क्या हैं? अय्यामुल अशरी, 10 दिन के अफजलियत ज़्यादा है, यानी अशरा ज़िलहिज्जा, ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिन, यानी इन 10 दिनों की अहमियत बहुत ज़्यादा है। इन 10 दिनों में और ज़्यादा मेहनत करनी है, इन 10 दिनों में और ज़्यादा नेकियां करनी है। क्यों इन महीनों की और इन अशरे की अहमियत इतनी ज़्यादा क्यों है? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन अय्याम में सबसे अहम जो दिन है उस दिन को रखा है, जिसको हम यौम अरफा कहते हैं। यौम अरफा यानी हाजी 9 ज़िलहिज्जा को मैदान अरफात में क़याम करते हैं। हमारे नबी ने फरमाया अल हज अरफा, हज जो है वो असल अरफा में वकूफ़ करना है। मैदान अरफात में हाजियों का क़याम करना ये सबसे अजीम दिन है। और मैं आपको बताऊं कि ये मुसलमानों का सबसे बड़ा इज्तिमा है, सबसे ज़्यादा मुसलमान लाखों की तादाद में इसी दिन इकट्ठा होते हैं अरफात के मैदान में। वहाँ अल्लाह से दुआ करते हैं, एक ही कपड़ा, एक ही लिबास, ज़ुबान से एक ही जुमला लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक।
अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को देखता है, दुनिया के मुख्तलिफ गोशों से लोग आए हैं, क्या काला क्या गोरा, क्या छोटा क्या बड़ा, क्या अमीर क्या गरीब, क्या बादशाह क्या फकीर, क्या मर्द क्या औरत, लाखों की तादाद में अरफात के मैदान में क़याम करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला देखता है तो खुश हो जाता है, और अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से कहता है, देखो हमारे बंदों को, देखो हमारे बंदों को हमारी रज़ा के लिए कहाँ कहाँ से सफ़र करके आए। और अल्लाह तबारक व तआला उस दिन लोगों को जहन्नम से आज़ाद करता है, इतना ज़्यादा तादाद में आज़ाद करता है कि कभी किसी और दिन में उतना आज़ाद नहीं करता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इबलीस जब देखता है मुसलमानों की इतनी बड़ी तादाद को, मुसलमानों की कसरत को, तो इबलीस अपने सर पे मिट्टी डालता है और शर्मा करके भागता है, उसको मुंह छुपाने की कहीं जगह नहीं मिलती है। मेरे भाइयों, ये मुसलमानों का सबसे बड़ा इज्तिमा है, ये अरफा इसी अशरे में आता है, यानी 9 ज़िलहिज्जा को। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आपसे सवाल किया गया कि 9 ज़िलहिज्जा का यानी अरफा का रोज़ा रखना इसका सवाब क्या है, तो आपने फरमाया, मैं समझता हूँ कि इस एक दिन के रोज़े से अल्लाह तबारक व तआला 2 साल के गुनाहों को माफ़ कर देगा। युकफ़िरु सनतल माज़िया वल बाक़िया, गुज़िश्ता 1 साल और आइंदा 1 साल, एक दिन का रोज़ा 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। लेकिन ये रोज़ा सिर्फ मुकीम लोग रहेंगे, यानी जो गैर हाजी हैं, हाजी जो हज के लिए गया है, उसको अरफा के दिन रोज़ा नहीं रखना है, उसको दुआ करना है अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए, पूरी जमात के लिए, पूरे मुसलमानों के लिए। हाजी के लिए मैदान अरफात में रोज़ा नहीं है, इतनी फजीलतों के बावजूद भी उसको दुआ करनी है। गैर हाजी के लिए रोज़ा रखना है, एक दिन का रोज़ा 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। इसी तरीके से इसी में वो दिन है जिसको हम यौमुन नहर कहते हैं, यानी ज़िलहिज्जा की 10वीं तारीख, जिस दिन हम लोग ईदुल अज़हा की नमाज़ पढ़ते हैं और कुर्बानी करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज़मुल अय्याम इंदल्लाही यौमुन नहर, अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सबसे ज़्यादा अजमत वाला दिन जो है वो कौन सा दिन है, यौमुन नहर, कुर्बानी वाला दिन है, यानी 10 ज़िलहिज्जा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 10 ज़िलहिज्जा को, यानी कुर्बानी वाले दिन, अल्लाह तबारक व तआला को जो सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल है वो ये है कि अल्लाह के नाम पर जानवर ज़बह किया जाए। आप दूसरी इबादतें कर सकते हैं, नमाज पढ़ना, कुरान पढ़ना, दुआ करना, सदका खैरात करना, ये सारी इबादतें एक तरफ, लेकिन ज़िलहिज्जा के दिन सबसे ज़्यादा सवाब का काम है अल्लाह के लिए खून बहाना, अल्लाह के लिए जानवर ज़बह करना, ये सबसे अहम काम है, ये अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब है। आज़मुल अय्याम इंदल्लाहि यौमुन नहर, कुर्बानी वाले दिन अल्लाह के नज़दीक ये सबसे ज़्यादा अजमत वाला दिन है। यहाँ तक तो 10 दिनों की बात हुई, मैंने ज़िलहिज्जा का जो नाम लिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी हदीस में आगे प्रथम फरमाते हैं, वह यौमुल कर, और रुकने वाला दिन। मालूम ये हुआ, हाजी हज करने जाता है 8 ज़िलहिज्जा को मीना में क़याम करता है, 9 ज़िलहिज्जा को अरफात में क़याम करता है, रात को मुज़दलिफा में गुजारता है, 10 ज़िलहिज्जा को सुबह सुबह कहाँ पहुँचता है, मीना पहुँचता है, जिसको यौमुन नहर कहा जाता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये सबसे ज़्यादा अजमत वाला दिन है अल्लाह के नज़दीक। उसके बाद 11 को भी रुकता है, 12 को भी रुकता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो रुकना चाहे 13 को भी रुके। तो 10, 11, 12 ये 3 दिन रुकना है, जमरात को कंकरियाँ मारनी हैं, अगर चौथा दिन भी रुकना चाहे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चौथा दिन भी रुक सकता है, यानी 10, 11, 12, 13। तो बाद के जो अय्याम है 10 के बाद 11, 12, 13,
इनको क्या कहा जाता है, यौमुल कर कहा जाता है, ठहरने का दिन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यौमुन नहर के बाद, यानी कुर्बानी के दिन के बाद अल्लाह के नज़दीक अजमत वाला दिन जो है वह यौमुल कर है, यानी 11, 12, 13 ज़िलहिज्जा। इसी तरीके से इन तमाम अय्याम को जो अल्लाह तबारक व तआला ने फजीलत वाला बनाया है, ये इतनी फजीलत वाला अमल क्यों है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन अय्याम में नेकियां करना, नेक आमाल करना अल्लाह को बहुत ज़्यादा महबूब, कोई और काम इतना ज़्यादा महबूब नहीं है जो इन दिनों में की जाने वाली नेकियां हैं। एक शख्स ने पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, एक आदमी इतने ही दिन तक अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए गया है, तो क्या वो अल्लाह के रास्ते में जो जिहाद कर रहा है वो भी इन अय्याम से अफजल नहीं है? हमारे नबी ने फरमाया वो भी नहीं है। अल्लाह अकबर। जिहाद क्या है? इंसान सर पे कफन बांधकर जान को हथेली पर लेकर निकलता है, अपने रिश्तेदारों से ये कह के जाता है मैं आ गया तो किस्मत, नहीं तो अल्लाह के रास्ते में मरने के लिए जा रहा हूं, इसको जिहाद कहते हैं। प्यारे नबी ने फरमाया ये 10 दिनों के काम ये 10 दिन जिहाद में रहने से भी अफजल हैं। हाँ, वो शख्स ज्यादा अजमत वाला है जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए गया और उसके जान और माल दोनों अल्लाह के रास्ते में कुर्बान हो गए, तो यकीनन उसकी अजमत ज्यादा है, उसका मकाम ज्यादा है। वरना आम लोगों के लिए इन अय्याम में नेकियां करना ये ज्यादा अफजल है। इन अय्याम में नमाज है, इसी तरीके से रोज़ा है, सदका है, उमरा है, हज है, कुर्बानी है, ज़िक्र इलाही है, ये तमाम इबादतें इन अय्याम में इकट्ठा हो जाती हैं। दूसरे अय्याम में ये इबादतें इकट्ठा नहीं होती हैं। ये 10 दिन 1 ज़िलहिज्जा से लेकर के 9 ज़िलहिज्जा तक इसमें तमाम नेकियाँ इकट्ठा हो जाती हैं। नमाज पढ़ता है आदमी, रोज़ा रखता है आदमी, सदका खैरात करता है, उमरा करता है, हज करता है, अल्लाह का जिक्र कसरत से करता है। जिक्र इलाही के मुतालिक मैं आपको बताऊं, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, दूसरे सहाबा के बारे में आता है कि ये 10 दिन वो तकबीरात का अहतमाम करते थे, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। बाद सहाबा 10 दिनों तक बाजारों में जाते थे, बाजारों में तकबीर बुलंद करते थे, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाह की तकबीरात बुलंद करना, इन अय्याम में कसरत से तकबीरात का एहतमाम करना। और अगर इन दिनों में नहीं कर सकते हैं, कम करते हैं, तो खुसूसी तौर पर 9 ज़िलहिज्जा को सुबह से लेकर के फजर की नमाज से लेकर के 13 ज़िलहिज्जा की असर तक नमाजों के बाद इसका एहतमाम करना, ये सहाबा से साबित है। बाज़ लोग एतराज़ करते हैं कि ये जो नमाज के बाद तकबीरात पढ़ते हैं कहाँ से है, सहाबा पढ़ते थे नमाज के बाद, इसका एहतमाम करते थे फर्ज के बाद, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इन दिनों में जितना अल्लाह की तकबीरात बयान की जाती है, इन दिनों में जितना अल्लाह का जिक्र किया जाता है किसी और दिन में नहीं किया जाता है, इसलिए इन दिनों में कसरत से अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करना। मनासिक के हज और उमरा की अदायगी इन्हीं अय्याम में होती है। जो लोग हज करने लाखों की तादाद में फर्जंदाने तौहीद मक्का मुकर्रमा का सफ़र कर चुके हैं और बाज़ लोग करने वाले हैं, हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे उन भाइयों के हज को आसान फरमाए और सेहत व सलामती के साथ हज के अरकान सुन्नत के मुताबिक अदा करने के बाद उनके घरों तक वापस पहुँचा दे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको भी हज की सहादत नसीब फरमाए। तो ये अय्याम की जो फजीलत है उम्रे की वजह से, हज की वजह से, इन दिनों में लोग कसरत से उम्रा करते हैं। जो भी हाजी हज के लिए यहाँ से जाता है पहले उम्रा करता,
उसके बाद 10 ज़िलहिज्जा को 8 ज़िलहिज्जा को अहराम बांधता है किसके लिए, हज के लिए। तो हज और उमरे की अदायगी इन्हीं अय्याम में होती है। उमरे की फजीलत के ताल्लुक से अल्लाह के नबी ने फरमाया अल उमरतु इलल उमरते कफारतु लिमा बैनहुमा, एक उमरा दूसरे उमरे के लिए कफारा बन जाता है उन तमाम गुनाहों का जो उनके दरमियान किया है। आपने एक उमरा किया, फिर आपने गुनाह किया, फिर आपने एक उमरा किया, तो दो उमरा के दरमियान जो गुनाह करते हैं अल्लाह ताला उनको माफ़ कर देता है। वल हज्जुल मबरूर लैसा लहू जज़ाउन इल्लल जन्ना, और हज मबरूर का बदला तो जन्नत है। हज मबरूर किसे कहते हैं? हज मबरूर वो हज है जो नेकियों से भरा हुआ हो, जिसमें गुनाह का काम न किया जाए, जो सुन्नत के मुताबिक अंजाम दिया जाए, कदम कदम पर नबी की सुन्नतों का अहतमाम किया जाए, उसको हज मबरूर कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मन हज्जा फलम यरफुस वलम यफसुक रजा का यौमिन वलदतुहु उम्मुहु, जो शख्स हज करता है वहाँ कोई गुनाह का काम नहीं करता है, बदजुबानी नहीं करता है, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाता है, रजा का यौमिन वलदतुहु उम्मुहु, तो वो हज से जब वापस आता है तो गुनाहों से ऐसे पाक हो जाता है जैसे कि अपनी माँ के पेट से पैदा हुआ था। वो बच्चा जो अपनी माँ के पेट से पैदा होता है मासूम, वो गुनाहों से पाक होता है। हज करके वापस आने वाला गुनाहों से इसी तरह पाक हो जाता है। ये है हज और उमरा की फजीलत जो इन्हीं अय्याम में अंजाम दी जाती है। इन अय्याम में कसरत से रोज़ा रखना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1 ज़िलहिज्जा से 9 ज़िलहिज्जा तक रोज़ा रखते थे। हमें चाहिए कि इन अय्याम में रोज़ा रखें, 1 ज़िलहिज्जा से लेकर के 9 ज़िलहिज्जा तक। रोज़े की फजीलत के ताल्लुक से सिर्फ एक हदीस में आपको बताता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने अल्लाह के लिए रोज़ा रखा, अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़ा रखा, एक दिन का रोज़ा, अल्लाह तबारक व तआला उसके चेहरे को जहन्नम से इतना दूर कर देता है 70 साल की मुसाफत। 70 साल की मुसाफत, एक आदमी 70 साल में कितनी दूर जा सकता है एक दिन का रोज़ा रखने से। अल्लाह तबारक व तआला उसको जहन्नम से इतना दूर कर देता है। और ये फजीलत नफिल रोज़े की है, ये फजीलत नफिल रोज़े की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलहिज्जा के 9 रोज़ों का अहतमाम करते थे, आशूरा के रोज़े का अहतमाम करते थे यानी मुहर्रम की 10वीं तारीख, और इसी तरीके से हर महीने में 3 रोज़े अयाम 20 जिनको हम कहते हैं अरबी तारीख की 13, 14, 15, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन रोज़ों का अहतमाम करते थे। आप जदीद टेक्नोलॉजी और तिब्बी मालूमात रखने वाले डॉक्टरों से पूछिए, हकीमों से पूछिए कि जो इन रोज़ों का अहतमाम करते हैं अल्लाह उनको बहुत सी बीमारियों से महफूज रखते हैं। अगर कोई शख्स रमज़ान के 1 महीना रोज़ा रखता है, ज़िलहिज्जा के 9 रोज़े रखता है, आशूरा का रोज़ा रखता है, हर महीने की अरबी तारीख को 13, 14, 15 को रोज़ा रखता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको बीमारियों से महफूज रखते हैं, बहुत सारी बड़ी बीमारियों से वो महफूज रहता है। यकीनन हमारे सामने बहुत सारे लोग होंगे, मर्द भी होंगे औरतें भी होंगी, जो बीमारियों से परेशान हैं। मैं उनको मशवरा देता हूं कि आप रोज़ों का अहतमाम करें, हर महीने में 3 दिन रोज़ा रखें, अय्याम 20 के रोज़े 13, 14, 15, ज़िलहिज्जा के 9 दिन का रोज़ा रखें, आशूरा का रोज़ा रखें, रमज़ान के रोज़े रखें। इन रोज़ों की बरकत की वजह से अल्लाह आपको सेहतमंद बना देगा, अल्लाह आपको कवी और तवाना बना देगा, अल्लाह ताला बीमारियों को दूर कर देगा। इसलिए रोज़ों का अहतमाम करें। जिस तरीके से माल का ज़कात निकालने के बाद अल्लाह ताला माल की हिफाजत करता है, इसी तरह बदन की ज़कात निकालने के बाद अल्लाह सेहत की हिफाजत करता है। हमें चाहिए कि इन रोज़ों का अहतमाम करें। मर्द हजरात भी ख़वातीन भी जो मुख्तलिफ बीमारियों में मुबतला हैं उनको चाहिए कि इन रोज़ों का अहतमाम करें। इसी तरीके से इन अय्याम में नमाजों का अहतमाम। नमाज ये अल्लाह को सबसे पसंदीदा अमल है, अल्लाह तबारक व तआला के बंदों की इबादतों में सबसे ज़्यादा पसंदीदा इबादत नमाज है। इसलिए कि नमाज की वो कैफियत,
इंसान जब अपनी नाक रगड़ता है अल्लाह के सामने, अपने चेहरे को, अपनी नाक को, पेशानी को जमीन पर टिका देता है और अपनी पुश्त को ऊपर कर लेता है, ये कैफियत जरा आप सोचें। आप सोचें कि आप सजदे में रहते हैं तो आपकी कैफियत क्या होती है। ये सबसे ज्यादा जो हमारे जिस्म में आगे है ये नाक, ये पेशानी। हम अपनी नाक को, अपनी पेशानी को जमीन पर रगड़ते हैं और ये पुश्त जिसको हम हमेशा छुपा कर रखते हैं इसको ऊपर कर लेते हैं। ये शक्ल किसके लिए है? अल्लाह के लिए है। अल्लाह तबारक व तआला को ये शक्ल बहुत पसंद है। अल्लाह तबारक व तआला के सामने बंदा अपने आप को बिल्कुल आजिज कर देता है। अय अल्लाह, मेरी कोई हैसियत नहीं, मैं तेरे सामने पेशानी रगड़ रहा हूँ। अय अल्लाह, मेरी कोई हैसियत नहीं, मैं तेरे सामने नाक रगड़ रहा हूँ। अय अल्लाह, तू अजमत वाला है। अय अल्लाह, तू बड़ा है। सुबहान रब्बियल आला, सुब्हुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह। कब हम पढ़ते हैं? नाक रगड़ते हैं, पेशानी को जमीन पर टिका देते हैं, अल्लाह की अजमत बयान करते हैं। ये सजदा अल्लाह को बहुत पसंद है। अल्लाह ने फरमाया वस्जुद वक्तरीब, सजदा करो, अल्लाह के करीब हो जाओगे। मेरे भाइयों, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था एक सहाबी से, जब उन्होंने कहा था कि ऐ अल्लाह के रसूल, मैं आपकी मैयत चाहता हूँ जन्नत में, हमारे नबी ने फरमाया ज्यादा कसरत से सजदे किया करो, अल्लाह तबारक व तआला मुमकिन है तुमको जन्नत में मेरी मैयत नसीब करे। एक बार आदमी एक सजदा करता है, अल्लाह उसको बुलंदी अता करता है। ये पेशानी जितना झुकती है इंसान उतना बुलंद होता है। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। मेरे भाइयों, ये सजदे की कैफियत अल्लाह को बहुत पसंद है। नमाजों का एहतमाम जिंदगी भर करना है, लेकिन इन अय्याम में फराइज के अलावा नवाफिल का एहतमाम करना है। वक्त से पहले आए, सुनन का एहतमाम करें, नफिल का एहतमाम करें, कसरत से नवाफिल का एहतमाम करें, नमाज के बाद भी पढ़ें, नमाज से पहले भी पढ़ें, कसरत से नवाफिल का एहतमाम करें। हमारा हाल यह है, बहुत सारे लोगों को देखा होगा आपने, जमात खड़ी हो जाती है तब आते हैं, तकबीर तहरीमा छूट जाती है, बाज लोगों की रकातें छूट जाती हैं। मेरे भाइयों, नमाज पढ़ने का सवाब अलग है, तकबीर तहरीमा के साथ नमाज पढ़ने का सवाब अलग है। नमाज पढ़ने का सवाब अलग है, तकबीर तहरीमा के साथ नमाज पढ़ने का सवाब अलग है। इसलिए इन अय्याम में तकबीर तहरीमा के साथ नमाज पढ़ने की कोशिश करें। बाज लोग सलाम फेरते ही भागते हैं, नहीं, सलाम फेरने के बाद अपनी जगहों पर बैठें, वजीफा करें, अल्लाह का जिक्र करें, सुनन के साथ नवाफिल का भी एहतमाम करें। ये मौके जिंदगी में बार बार नहीं आया करते हैं। मुमकिन है हमारा, हमें फिर अगले साल ये अय्याम नसीब ना हो, इसलिए इन अय्याम का खूब फायदा उठाएं और इन अय्याम में ज्यादा से ज्यादा नफली नमाजों का एहतमाम करके अल्लाह तबारक व तआला को खुश करने की कोशिश करें। अल्लाह का जिक्र कसरत से करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला फरमाती है, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़कुरुल्लाह कुल्ल अहयानिही। अल्लाह के रसूल हमेशा अल्लाह का जिक्र करते थे, उठते बैठते चलते फिरते हमेशा अल्लाह का, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। ये छोटे से जुमले आपको रिफात और बुलंदी अता करेंगे, आपको जन्नत में पहुंचाएंगे। हजरत इब्राहिम से नबी की मुलाकात हुई मेराज वाली रात में, हजरत इब्राहिम ने कहा ऐ अल्लाह के रसूल, अपनी उम्मत को मेरा सलाम कहिए और उनको बता दीजिएगा कि जन्नत का पानी बहुत मीठा है, यहाँ की जमीन बड़ी समर आवर है और यहाँ का मैदान बहुत चटियल है। लोग अपने आमाल के जरिए से जन्नत में शजरकारी करते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, अल्लाह उनकी जन्नत को संवारता है। एक बार कहता है सुभान अल्लाह, एक दरख्त लगा दिया जाता है, अल्हम्दुलिल्लाह, एक दरख्त लगा दिया जाता है, ला इलाहा इल्लल्लाह, एक दरख्त लगा दिया जाता है, अल्लाहु अकबर, एक दरख्त लगा दिया जाता है, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। इन दुआओं का एहतमाम करें, जिक्र का एहतमाम करें, हमारी जन्नत संवर जाएगी। सदका व खैरात कसरत से करें। यकीनन आप लोग काबिले मुबारकबाद हैं और मैं अपने तमाम साथियों को मुबारकबादी
पेश करता हूँ, इसलिए कि रमज़ान में जो सदक़ा व खैरात आप करते हैं और पूरे मुल्क से आने वाले सुफरा की जो आप मदद करते हैं, उनकी ज़ियाफ़त करते हैं, खाने पीने का इंतज़ाम करते हैं, ये लायक तहसीन है। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह आपकी इन खिदमात को कबूल फरमाए, लेकिन इसको रमज़ान तक महदूद न रखें, रमज़ान तक महदूद न रखें, इस अशरे में भी ज़्यादा से ज़्यादा सदक़ा खैरात करें। यकीनन बहुत सारे मुस्तहिकीन आपके पास होंगे, आपके अपनी सफ़ों में होंगे, आपके अपने गली कूचों में होंगे, आपके अपने महल्ले में होंगे, आपके अपने रिश्तेदारों में होंगे, इन मुबारक अय्याम में सदक़ा व खैरात करके उनकी मदद करें। वल्लाहु फी औनिल अब्दि मा कानल अब्दु फी औनि अखी, जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता है अल्लाह उसकी मदद करते रहता है। ये बेहतरीन मौके हैं लोगों की मदद करने का, सदक़ा व खैरात बांटने का, लोगों को तआवुन करने का, लोगों को सपोर्ट करने का। इन अय्याम में ज़्यादा से ज़्यादा सदक़ा खैरात करके अपने भाइयों को खुश करें और अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के मुस्तहिक बने। इन अय्याम में कुर्बानी करना, कुर्बानी तो बज़ाहिर सुन्नत है लेकिन इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है। इसके कुर्बानी की आज़मत के लिए और उसकी अहमियत के लिए सिर्फ एक हदीस मैं आपको बताता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कुर्बानी करने की ताकत रखता है उसके बावजूद भी वो कुर्बानी नहीं करता है तो वो हमारी ईदगाह में ना आए। कितनी अहम बात है, जो शख्स कुर्बानी करने की ताकत रखता है फिर भी वो कुर्बानी नहीं करता है तो वो हमारी ईदगाह में ना आए। मालूम ये हुआ कि कुर्बानी ये बड़ी अज़मत वाला अमल है, और मैंने बताया कि 10 ज़िलहिज्जा को अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंदीदा जो अमल है वो ये कि अल्लाह के रास्ते में खून बहाया जाए। कुर्बानी के लिए आपको मालूम होना चाहिए कि 8 किस्म के जानवर हैं जिनकी कुर्बानी करना शरीयत में जायज़, दुरुस्त और हलाल। ऊँट, नर और मादा, कितने हो गए? 2। बैल, नर और मादा, कितने हो गए? 4। छेला, नर और मादा, कितने हो गए? 6। बकरा, जिसको हम शीप यहाँ कहते हैं, कितने हो गए? नर और मादा 8। ये 8 जानवरों की कुर्बानी जायज़ है, इन्हीं जानवरों की कुर्बानी की जाती है, इनके अलावा दूसरे जानवर की कुर्बानी सही और दुरुस्त नहीं है। बाज़ लोग भैंस की कुर्बानी के कायल हैं लेकिन हदीस में इसका सबूत नहीं है। भैंस का गोश्त खाना जायज़ है लेकिन कुर्बानी साबित नहीं है, इसलिए भैंस की कुर्बानी से परहेज़ करें। बकरा, छेला, इन जानवरों की कुर्बानी करें। हम जिस रियासत, मेरी बात गौर से सुने, कहीं ऐसा ना हो नादानी और गफलत में आपकी छोटी सी गलती पूरी जमात और पूरी मिल्लत के लिए जिल्लत और रुसवाई का सबब बन जाए। इसलिए कि हमने देखा है, महसूस किया है, बाज़ लोग नादानी में ऐसी हरकतें करते हैं जिन जानवरों का ज़बह करना मना है। हमारी रियासत में बड़े जानवरों में जिन जानवरों का ज़बह करना मना है उनकी कुर्बानी पर भी पाबंदी है, इसलिए ऐसे जानवरों की कुर्बानी हरगिज़ ना करें। अपने आप को बहुत ज़्यादा अप टू डेट ना समझें, ओवर कॉन्फिडेंस में मुब्तला ना हों, इसलिए कि दुश्मनाने इस्लाम ताक में लगे हुए हैं और आपकी छोटी सी गलती पूरी जमात और पूरी मिल्लत और पूरी कौम के लिए जिल्लत और रुसवाई का सबब बन सकती है। चूंकि मेरी जिम्मेदारी है कि मैं अपनी कौम के लोगों को आगाह करूं, इसलिए वक्त से पहले मैं ये बता देता हूं, बड़े जानवरों की जिन जानवरों का ज़बीहा मना है, पाबंदी है, नहीं कर सकते हैं, उन जानवरों की कुर्बानी पर भी पाबंदी है, उन जानवरों की कुर्बानी हरगिज़ न करें। अल्लाह ताला ने दूसरे जानवर रखे हैं, आप बकरा करें, छेला करें, जब हालात साजगार हो जाएंगे, पहले करते थे, आइंदा भी करेंगे इंशाअल्लाह, लेकिन हालात के तकाज़ों को समझें, दुश्मन को मौका ना दें, वरना हमारी ज़रा सी नादानी पूरी मिल्लत के लिए तबाही का सबब बन सकती है। इसी तरीके से हमें चाहिए कि ज़िलहिज्जा का चाँद देखने के बाद जो हज़रात कुर्बानी का इरादा करते हैं वो अपने बाल और नाखून ना काटें। आज ज़िलहिज्जा की 26 ज़िलक़ादा की 26 तारीख है, 3 दिन के बाद हम या 4 दिन के बाद हम ज़िलहिज्जा में शामिल होने वाले हैं। हमारे पास शनिचर, इतवार, पीर 3 दिन हैं, हमें चाहिए कि अपने बाल को कटिंग करवा लें, अपने नाखून कटवा लें। जो लोग
ज़िलहिज्जा का चांद देखने के बाद इरादा करते हैं कुर्बानी का, वो अपने बाल और नाखून ना काटें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सुन्नतों की पैरवी करने की तौफीक इनायत फरमाए, बिदआत और खुराफात से अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, आने वाले अय्याम को हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला आसान बनाए, कुर्बानियों को अल्लाह हमारे लिए आसान बनाए, हुज्जाज किराम की अल्लाह तबारक व तआला कदम कदम पर मदद फरमाए। बहुत सारे लोग जो बीमार हैं अल्लाह उनको शिफाए कामिला सेहत आजला दाइमा मुस्तमिर्रा नसीब फरमाए, जो परेशान हैं अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिलों में आपस में उल्फत और मोहब्बत पैदा कर दे, बुग्ज से हसद से कीना कपट से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, हमारे बच्चों की हिफाजत फरमाए, हमारे नस्लों की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला जब तक हमको दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة